अगर आप भी मैनचेस्टर न्यू आए हैं तो वेट बिफोर यू जंप इनटू द ट्रैम लेट मी टेल यू सम टिप्स फॉर परचेजिंग द अफोर्डेबल टिकट्स। मशीन से टिकट्स लेना मुश्किल लगता है बट ट्रस्ट मी इट्स सुपर इजी। आई विल टीच यू हाउ। सबसे पहले आपने अपनी टिकट्स मशीन के ऊपर डेस्टिनेशन मैप जरूर देख लेना है बिकॉज रॉन्ग डेस्टिनेशन सेलेक्ट करने पे आपको फाइन भी पड़ सकता है। मैप से अपनी डेस्टिनेशन का जोन चेक करने के बाद अपनी स्क्रीन पे वो जोन सेलेक्ट करना है। देन यू विल गेट 3 टाइप्स ऑफ टिकट, सिंगल, 1 डे ट्रैवल कार्ड एंड 1 वीक एंड 1 मंथ ट्रैवल कार्ड। अपनी मर्जी का आपने टिकट चूज करना है। स्क्रीन पे आप प्राइसेस देख सकते हैं। एडल्ट सिंगल की कितनी है, चाइल्ड की कितनी है, ट्रैवल कार्ड की कितनी है, और ये सारी वो टाइमिंग है जो ऑफ पीक आवर्स की टाइमिंग्स हैं। ठीक है, पीक आवर्स के हिसाब से टाइमिंग्स वेरी करती हैं। समटाइम्स सिस्टम कैन बी स्लो बट आप आसानी से इससे अपने टिकट्स परचेज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आपको तीनों टाइप्स के टिकट्स के प्राइसेस भी दिखा दी हैं। आप अपने यूजेज के हिसाब से जो टिकट आपको चाहिए हो आप वो ले सकते हैं। आई वुड रिकमेंड डोंट गो फॉर द सिंगल टिकट बिकॉज ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ता है। अपना डिजायर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करें, साथ ही मशीन लगी होगी, कार्ड स्वाइप करें एंड अपना प्रिंटेड टिकट कलेक्ट करना मत भूलिएगा बिकॉज रैंडमली इंस्पेक्टर्स चेक कर लेते हैं। हियर यू आर गुड टू गो। Until next time, Allah Hafiz.